अली, एक छोटा सा लड़का, अपने वालिद के साथ गांव के एक मवेशी फार्म पर गया। वहां उसने बड़ी बड़ी गायें और भैंसें देखीं जो सिर हिलाकर उसे सलाम करती दिखाई दें। अली ने एक छोटे बिछड़े को प्यार किया जो उसके हाथ चाटने लगा। फार्म का मालिक चाचा रहीम ने उसे ताजा दूध पिलाया। अली ने देखा कि मुलाजिम गायों को चारा खुला रहे थे। वो बहुत खुश हुआ जब उसे मालूम हुआ कि दूध कहां से आता है। घर वापस आते हुए अली ने सोचा कि वो बड़ा होकर भी जानवरों से प्यार करेगा।